अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शाहिद नवाज़ आपकी खिदमत में हाजिर है। बहुत से लोगों को फूलों की खुशबू से छींकें आने लगती हैं, एलर्जी हो जाती है। तो फूलों की खुशबू से आने वाली छींकों की आज मैं आपको एक दवाई बताने वाला हूँ, जिससे उनकी ये तकलीफ़ इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। फूलों की खुशबू से अगर छींकें आती हूँ तो होम्योपैथिक दवाई आर्सेनिक एल्बम 200 आर्सेनिक एल्बम 200 के 2 कतरे 3 से 4 दिन लेने से उनकी ये तकलीफ़ दूर हो जाती है। आर्सेनिक एल्बम 200 के 2 कतरे दिन में 1 मरतबा 3 से 4 दिन लेने से उनकी ये तकलीफ़ दूर हो जाती है। दुआ है कि मालिक आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए।